फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। उसके बाद इस बेल आइकॉन को फ्रेंड्स क्लिक कर देना फ्रेंड्स, इससे कोई भी मेरी नई वीडियो आएगी उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी। ये फ्रेंड, मैं साहिल आप सभी का वेलकम करता हूं अपने YouTube चैनल पे। और फ्रेंड्स, आज की वीडियो में जो है हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं रिलायंस जियो फ़ोन की। और फ्रेंड्स, ये जो फ़ोन है काफ़ी खास होने वाला है अपने आप में, क्योंकि फ्रेंड्स इसकी जो कीमत है 1500 रुपये है। और इसके अंदर आपको जो स्पेसिफिकेशन मिलती है, मतलब फीचर मिलता है, NFC जैसे फीचर भी आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। और फ्रेंड टीवी आउटपुट जैसे भी फीचर आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आपको जब इसकी अनबॉक्सिंग करूँगा तो साथ ही साथ स्पेसिफिकेशन भी बताऊँगा और बताऊँगा इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में और अवेलेबिलिटी के बारे में। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, अनबॉक्सिंग एंड स्पेसिफिकेशन की तरफ देखते हैं। सो फ्रेंड, जल्दी से हम इसकी स्पेसिफिकेशन की तरफ देख लेते हैं। तो फ्रेंड, जो फ़ोन के नेटवर्क है 4G प्लस वोल्टी को सपोर्ट करेंगे। जो डिस्प्ले होगी वो होगी 2.4 इंच की QVGA वाली TFT वाली डिस्प्ले होगी। और फ्रेंड, जो कैमरास की बात करें तो रियर कैमरा जो है 2 मेगापिक्सल का होगा और फ्रंट कैमरा 0.3 मेगापिक्सल का होगा। दोनों ही कैमरे VGA होने वाले हैं। और वाईफाई कनेक्टिविटी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगी। मल्टीपल इंडियन लैंग्वेजेस का सपोर्ट मिल जाएगा। माइक्रो SD कार्ड अप टू 128 GB तक का देखने को मिल जाएगा और 2000 mAh की बैटरी मिल जाएगी। वायरलेस से FM रेडियो देखने को मिल जाएगा। GPS, ब्लूटूथ और रैम की बात करें तो 512 की आपको रैम देखने को मिल जाएगी और इंटरनल स्टोरेज 4 GB की मिल जाएगी। और फ्रेंड, प्रोसेसर की बात करें तो जहाँ तक इसके अंदर स्नैपड्रैगन का 210 वाला प्रोसेसर है, जो कि गीगाहर्ट्ज़ क्लॉक्ड है 1.2 गीगाहर्ट्ज़ पे। और फ्रेंड्स, इसके मेन फीचर्स की बात करें तो इसके अंदर आपको जियो असिस्टेंट देखने को मिल जाएगा, टीवी आउटपुट देखने को मिल जाएगा और NFC जैसे फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अब जल्दी से इसकी हम अनबॉक्सिंग कर। फ्रंट साइड से बॉक्स आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा, बैक साइड से कुछ इस तरीके से और साइड से कुछ इस तरीके से, और अदर साइड से इसे एक्सप्लेन किया गया है इसका टीवी आउटपुट वाला फीचर। और फ्रेंड्स, करते हैं फ़ोन को अनबॉक्स और देखते हैं कि क्या क्या कंटेंट निकलता है बॉक्स के अंदर। तो फ्रेंड्स, करते हैं फ़ोन को अनबॉक्स और देखते हैं कि क्या निकलता है। तो फ्रेंड्स, सब में पहले निकला है जियो का फ़ोन और उसकी बैटरी। तो फ्रेंड्स, जियो के फ़ोन की बात करें तो नॉर्मली फीचर फ़ोन की तरह ही जो ये फ़ोन लग रहा है और बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और फ्रेंड, फ़ोन को रखते हैं साइड में और देखते हैं बैटरी की रेटिंग की, बैटरी को कितने mAh की बैटरी आपको देखने को मिलती है। तो फ्रेंड, जो बैटरी है वो है 2000 mAh की, जैसे कि आप देख सकते हैं 2000 mAh की इसके अंदर आपको बैटरी देखने को मिलती है। और फ्रेंड, रखते हैं बैटरी को साइड में और देखते हैं अदर कंटेंट बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स, समय पहले देखने को मिला है चार्जर और ये शायद इसका गारंटी कार्ड वगैरह हो सकता है। और फ्रेंड, जो चार्जर की रेटिंग की बात करें तो फ्रेंड, जो चार्जर है नॉर्मल स्मार्टफोन वाला है और उसकी रेटिंग की बात करें तो 5 वोल्ट 0.7 एम्पियर की जो इसके अंदर रेटिंग देखने को मिलती है। और फ्रेंड, चार्जर को भी रखते हैं साइड में और इसके अंदर। और फ्रेंड्स, ईयरफोन तो आते नहीं, ईयरफोन आपको मिले नहीं इसके अंदर। और अब देखते हैं इसके सिम की तरफ। तो फ्रेंड, जो सिम है इसके अंदर बॉक्स के अंदर ही अवेलेबल हो जाता है। फ्रेंड, जब आप करेंगे फ़ोन को फर्स्ट बूट तो सिम भी आपका एक्टिवेट हो जाएगा। और फ्रेंड्स, अब करते हैं बैक पैनल को ओपन और करते हैं बैटरी इंसर्ट। तो फ्रेंड, बैक पैनल को जो है वो ओपन कर लेते हैं और बैटरी को इंसर्ट कर लेते हैं। और फ्रेंड्स, ये जो आप देख रहे हैं NFC का फीचर है और बैक साइड पर आपको कैमरा, स्पीकर और सिम स्लॉट और मेमोरी कार्ड स्लॉट देखने को मिल जाता है। और फ्रेंड, बैटरी को जब हम इंसर्ट कर लेते हैं और अब करते हैं फर्स्ट बूट। तो फ्रेंड, मैंने ऑन कर दिया है फ़ोन, अब ये फ़ोन जो है बूट हो रहा है। तो फ्रेंड, लिख कर आया समय पहले KaiOS पावर्ड बाय KaiOS। तो फ्रेंड, जो इसका OS है वो KaiOS है और ये एंड्रॉइड से काफ़ी डिफरेंट है। और फ्रेंड, बिल्ड की बात करें तो बिल्ड भी आपको जो है देखने को सही मिल जाती है। जी हाँ फ्रेंड, बिल्ड जो है काफ़ी सही है फ़ोन की, आप जैसे कि देख सकते हैं। बैक पैनल को जो है मैं मोड़ रहा हूँ लेकिन कुछ इसके अंदर फ़र्क जो है नहीं पड़ रहा है। तो फ्रेंड, ये जो फ़ोन है काफ़ी सही है, मजबूत भी है। अगर आपके हाथ से बाय द वे स्लिप हो भी गया, गिर भी गया तो इसके अंदर कुछ नहीं होने का। फ्रेंड, जैसे कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं जियो डिजिटल लाइफ लिख कर आ चुका है और हम इंतजार कर रहे हैं कि फ़ोन कब बूट होगा। तो फ्रेंड, मैं आपको इतना बता देता हूँ कि ये जो फ़ोन है हॉटस्पॉट को एक्सेप्ट नहीं करता। जी हाँ फ्रेंड्स, ये हॉटस्पॉट को मतलब इसके अंदर फीचर नहीं दिया गया और अदर कंपनी के भी सिम को ही एक्सेप्ट नहीं करता। इसके अंदर आप जो है केवल जियो का सिम ही चला सकेंगे। तो फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से है ये फ़ोन। तो फ्रेंड्स, हम कहते हैं बूट होने का इंतजार कि कब तक जो है फ़ोन ये बूट होता है। फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं फ़ोन जो है बूट हो चुका है और आपको कुछ इस तरीके से जो है इसका फर्स्ट इंटरफेस देखने को मिलता है। और फ्रेंड, जाते हैं हम मेन्यू के अंदर, देखते हैं कि क्या क्या देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, ये सब बेसिक चीज़ें हैं जो कि फीचर फ़ोन के अंदर होती है, लेकिन एक बेसिक चीज़ नहीं है जो कि है वॉइस असिस्टेंट। जी हाँ फ्रेंड, जिसके अंदर वॉइस असिस्टेंट भी आपको देखने को मिलता है गूगल असिस्टेंट की तरह। और फ्रेंड्स, अभी मैंने सिम इंसर्ट नहीं करा तो ये एक्टिवेट नहीं है। और फ्रेंड, सेटिंग की तरफ देखते हैं तो पहले देखते हैं नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी के बारे में। एयरप्लेन मोड आपको देखने को मिल जाता है, वाईफाई, ब्लूटूथ, NFC, जियो लोकेशन वगैरह देखने को मिल जाती है। और पर्सनल सेटिंग की बात करें, अब जाते हैं फ्रेंड पर्सनलाइज की तरफ। तो साउंड, डिस्प्ले, सर्च वगैरह जो और मतलब फीचर फ़ोन के अंदर होते हैं वही है।
और फ्रेंड्स स्टोरेज की बात करते हैं, आपको स्टोरेज की आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि कहाँ पे कितने स्टोरेज आपकी यूज़ हुई हुई है। अब फ्रेंड बात कर लेते हैं डिवाइस की, तो डिवाइस इन्फॉर्मेशन, डाउनलोड, बैटरी वगैरह इसके अंदर। और ये जो फ़ोन है फ्रेंड्स एयर अपडेट के कैपेबल है, तो इसके अंदर आपको एयर अपडेट देखने को मिल जाएंगे। फ्यूचर में आपको जो है जियो अपडेट ज़रूर देगा इस फ़ोन के लिए। और फ्रेंड्स ये है इसका ओवरव्यू और इंटरफेस वगैरह जैसे कि आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड जो फ़ोन है 1500 रुपये के हिसाब से मुझे अच्छा लगा, और जो इसके फीचर है काफ़ी अच्छा है 1500 रुपये के हिसाब से। फ्रेंड्स अवेलेबिलिटी की बात करिए तो ये जो फ़ोन है आपको शॉप पे जल्दी देखने को नहीं मिलेगा, अभी काफ़ी टाइम जो है इसको आने में लग जाएगा मार्केट के अंदर। फ्रेंड्स ये जो फ़ोन है बेसिकली ये ऑनलाइन बुक हो रहा है। फ्रेंड्स जब आप इसे बुक करवाएंगे जियो की मेन साइट से, आप साइबर कैफे वगैरह या खुद भी जियो की मेन साइट से जो है बुक करवा सकते हैं। फ्रेंड 500 रुपये जो है आपको पहले पे करने पड़ेंगे, मतलब पहले ही 500 रुपये आपको पे करने पड़ेंगे, और 1000 रुपये जो है आपको बाद में पे करने पड़ेंगे डिलीवरी के समय पे। तो फ्रेंड्स आप कुछ इस तरीके से जो है फ़ोन को ले सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से था फ़ोन। अगर फ्रेंड्स आपको फ़ोन अच्छा लगा हो और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को थम्स अप कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। और फ्रेंड मैं आपसे फिर मिलूंगा अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। जब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखिएगा, फिर मिलते हैं।